और ये है $10,000 वाला प्लेन टिकट। ओ यार ये है कमाल का है। पैर फैलाने के लिए अनलिमिटेड जगह है। देखो यहाँ आपको क्या क्या मिलता है उससे शुरू करते हैं। एक टैबलेट, एक बड़ा सा टच स्क्रीन टीवी, मेरा अपना इन सीट ड्रिंक बार, स्नैक्स, ये फीस्टेबल चॉकलेट। हम टेक ऑफ करने वाले हैं जो बड़ा ही कमाल का होने वाला है क्योंकि मैं अपनी टीवी पर देख रहा हूँ। देखो ये बाथरूम कितना बढ़िया है। यहाँ एक सिंक, एक टॉयलेट और एक शावर भी। कमाल की बात है। जरा वहाँ देखो, हम हवा में 30,000 फुट ऊपर हैं और मैं यहाँ पर शावर ले सकता हूँ। और इसके साथ मैं और बॉयज जितना चाहे उतना गवर्नमेंट फूड मंगवा सकते हैं। और बस इतना ही नहीं, सबसे बढ़िया चीज आखिर में है। हाय क्या हाल है? प्लेन के पीछे एक प्राइवेट लाउंज भी है। जिमी, आओ, ये सपना नहीं है। ये था एक $10,000 वाला प्लेन